क्या हुआ? अम्मा मुझे कोल्ड कफ है और मैं बहुत लो फील कर रहा हूँ। मेरा गला भी बहुत ज़्यादा दुख रहा है। कुछ बना दूं? मुझे भूख तो लग रही है पर खाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा। कुछ ऐसा बना दो जिसको मैं खा लूँ। ओके, मैं अभी बना के लेके आती हूँ। आज से आपका कोल्ड कफ भी ठीक हो जाएगा और पेट भी भर जाएगा। ओके। ओके। वाओ! ये बेसन का चिल्ला है, राइट? तो इसे आप ले सकते हो। इससे आपका कोल्ड कफ भी ठीक हो जाएगा और आपका जो पेट में भूख लग रही है वो भी ठीक हो जाएगा। थैंक यू अम्मा। ओके।